राघवानंदन टीसीएल चैनल में आपका स्वागत है। बायोमेटालिक के कनेक्टर द्वारा क्या हम होता है? यूज़ करके विभिन्न प्रकार के मटेरियल के तारों को, वायर्स को कनेक्ट करने में, यानी कि कनेक्ट करके इसको यूज़ करने में प्रयोग किया जाता है। यह वायर को कोरोजन से बचाता है। फिर होता है फ्यूज एलिमेंट। फ्यूज एलिमेंट एक ऐसा उपकरण है जिसका हम फ्यूज़ में यूज़ करके, यदि फ्यूज चालू होता है तो यह प्रकार का वायर है, यदि फ्यूज चालू होता है तो यह वायर गल जाता है, इसी को कहते हैं फ्यूज एलिमेंट। फ्यूज एलिमेंट चालू होने पर यह एलिमेंट गल जाता है, इसलिए इसको कहते हैं फ्यूज एलिमेंट। फ्यूज बेस क्या होता है? फ्यूज बेस एक ऐसा है जिसमें हम फ्यूज़ को रखते हैं, और हम फ्यूज को रखते वक्त हम इसको पूरा इंसुलेट कर देते हैं। इंसुलेट करने पर यह फ्यूज़ वर्क करता है। इसको इंसुलेट करना होता है फ्यूज बेस को। फ्यूज़ कैरियर क्या होता है? फ्यूज़ कैरियर एक ऐसा उपकरण है जिसके द्वारा हम फ्यूज़ एलिमेंट को कैरी करने में वर्क करते हैं। इसमें कोई फ्यूज़ लिंक नहीं लगा होता है, हम इसे बस फ्यूज़ को कैरी करने में काम लेते हैं। लाइटनिंग अरेस्टर क्या होता है? लाइटनिंग अरेस्टर एक ऐसा उपकरण है या ऐसा डिवाइस है जिसके द्वारा हम कभी भी, यदि उपकरण में बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होने पर हम इसका यूज़ करते हैं। यह इलेक्ट्रिसिटी को सोख लेता है और हमारे उपकरण ख़राब होने से बच जाते हैं। Subscribe and click the bell icon for more and new videos.